अगर आपने किचन गार्डनिंग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन के ऊपर क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में ये बेल का निशान आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर लेने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगा। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, सजनों और बेलियों, मैं हूं इजहार अहमद और वेलकम करता हूं आपको किचन गार्डनिंग चैनल पर। और उम्मीद भी रखता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे, अच्छे से कामों में खूब अच्छे से बिजी होंगे। आज का सवाल है अयान का। ये पूछते हैं या पूछती हैं, इनके पास अनियन है, मतलब प्याज है जो फ्रिज के अंदर पड़ा हुआ है और उसने स्प्राउटिंग भी शुरू कर दी है, मतलब ग्रीन सी ऊपर से स्टेम भी निकलना शुरू हो गई है। तो क्या हम उसको उगा सकते हैं? तो अयान जी हाँ, आप उगा सकते हैं, लेकिन उसके लिए मौसम का वेट करना पड़ेगा। प्याज लगाने के लिए सर्दी का मौसम सबसे आइडियल होता है और प्याज के साइज़ के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर गर्मी के दिनों में या फिर बरसात के मौसम में जैसा आजकल है, अगस्त के महीने में आप अगर प्याज को लगा देंगे, वो ग्रो तो करेगा मगर ऊपर से उसकी सिर्फ ग्रीन स्टेम ही लंबी होंगी, लेकिन नीचे से बल्ब नहीं बनेगा, मतलब प्याज बड़ा नहीं होगा। प्याज को बड़ा करने के लिए छोटा प्याज लगाया जाता है एज अ बीज, और वो भी सर्दी के दिनों में, मतलब नवंबर के महीने में। प्याज दो तरीक़ों से उगाया जाता है, या तो फिर बीज से या फिर उसके बल्ब से। मतलब बीज से जब वो बल्ब बनना शुरू हो जाता है, छोटे छोटे से मटर के दाने के बराबर या इससे बड़े, तब हम उसको बल्ब को लगाते हैं हर 4 से 5 इंच के डिस्टेंस से मिट्टी के अंदर या फिर कंपोस्ट के अंदर, जैसा आपको लगे। तो वो फरवरी तक या मार्च तक बिल्कुल रेडी हो जाता है। लेकिन अगर गर्मी के दिनों में हम लगाएंगे तो वो ऊपर से ग्रो तो करेगा, हरी हरी उसकी स्टेम निकलेंगी, लेकिन नीचे से उसका प्याज वही साइज़ का रहेगा या फिर गल जाएगा, बड़ा नहीं होगा, क्योंकि ठंडक की ज़रूरत होती है प्याज को बड़ा करने के लिए। जब हम छोटे थे तो अक्सर हम देखा करते थे प्याज हमारे किचन में पड़े पड़े स्प्राउटिंग शुरू कर देते थे, तो हम समझते थे कि ये उग रहे हैं। हम उस प्याज को मिट्टी के अंदर लगा देते थे और 1 या 2 महीने के बाद ऊपर से बहुत वो ग्रोथ करता था, लंबी लंबी उसकी स्टेम बन जाती थी। लेकिन जब नीचे से देखा जाए तो वो गल जाता था, मतलब प्याज बनता ही नहीं था, क्योंकि उसके लिए ठंडक की ज़रूरत होती है और सर्दियों के दिनों में ही आप उसको लगा सकते हैं। अगर आपके घर में प्याज हैं छोटे साइज़ के, मान लीजिए 1 इंच या 2 इंच का प्याज हो आपके पास, तो आप उनको एज अ बीज लगा सकते हैं। फ्यूचर में वो 3 महीने के अंदर अंदर ही बड़े साइज़ का हो जाएगा, लेकिन वो सर्दी में आपको लगाना पड़ेगा, नवंबर के महीने में। उम्मीद करता हूँ आपका प्याज वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब कल फिर किसी नए सवाल के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, सी यू एंड टाटा, और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।